लखनऊ में कफ सिरप तस्करी सिंडिकेट में बर्खास्त सिपाही आलोक सिंह को गिरफ्तार कर लिया गया है। एसटीएफ ने आलोक सिंह को लखनऊ से दबोचा है। खबर यह है कि गिरफ्तारी से पहले सरेंडर करने की फिराक में था आरोपी। लखनऊ कोर्ट में आलोक सिंह ने सरेंडर की अर्जी दाखिल कर रखी थी। मामले में आज एसटीएफ को कोर्ट में रिपोर्ट सौंपनी थी। आरोपी के खिलाफ पहले ही एसटीएफ ने लुकआउट सर्कुलर जारी किया था।